बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं राना अब्दुल वाहिद खान और आप देख रहे हैं खान ट्रैक्टर यूट्यूब चैनल। आप सबको इस नई वीडियो के साथ इस चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे जी, ये आपके सामने है टोयोटा करोला टोडी 2005 मॉडल है और 2006 में रजिस्टर हुई है। दोस्तों, ये गाड़ी फॉर सेल है, काफ़ी माशाल्लाह अच्छी कंडीशन है, जेन्युइन कंडीशन में है। 1 से 2 पीस इसके जो टचिंग है वो आपको वीडियो में बता दिए जाएंगे। बाकी इसके अलावा टोटल जेन्युइन है, अलाई रिम्स है और कंडीशन आपके सामने है, माशाल्लाह ज़बरदस्त कंडीशन में है। तो इसका आपको सारी साइडों से रिव्यू करवाएंगे, गाड़ी की मुकम्मल कंडीशन आपको दिखाएंगे जी। तो फैसलाबाद का इसको नंबर लगा हुआ है जी और कंडीशन आपके सामने है, काफ़ी ज़बरदस्त कंडीशन है, टोटल आपको जेन्युइन कंडीशन में मिलेगी। रिव्यू इसका मुकम्मल देखें, वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि इसकी मुकम्मल कंडीशन का आइडिया आपको वीडियो के अंदर ही हो जाए। गाड़ी अंदर से बाहर से आपको मुकम्मल दिखाई जाएगी, इंजन की कंडीशन भी दिखाई जाएगी और जो वैसे इंजन वाइज कैसी है ये भी आपको बताया जाएगा। तो गाड़ी की सीटें वगैरह भी आप देख सकते हैं, गाड़ी के गेट वगैरह देख सकते हैं, गाड़ी की बाहर से कंडीशन दिखाएंगे आपको, मुकम्मल इसका रिव्यू करें। तो अभी इंजन का रिव्यू करें आप जी। इंजन की कंडीशन माशाल्लाह काफ़ी ज़बरदस्त है, बिल्कुल साफ़ है। तो इसका मुकम्मल आप रिव्यू करें, ये आपके सामने है। तो बाहर से भी आपने गाड़ी देखी है, मुकम्मल इसका रिव्यू करें जी। टोयोटा करोला टोडी 2005 मॉडल है और 2006 में रजिस्टर हुई है, फैसलाबाद का नंबर लगा हुआ है। इसके अलावा दोस्तों मोबाइल नंबर आपको मिल जाएगा, एड्रेस मिल जाएगा और इसकी प्राइस वगैरह आपको बता दी जाएगी। तो दोस्तों, आपने मुकम्मल रिव्यू कराया है, इंजन भी आपने देखा, बैटरी वगैरह हर चीज़ ज़बरदस्त है, इस टाइम बिल्कुल क्लियर है जी गाड़ी। तो 1 से 2 पीस इसके जो गुलाई वाले हैं, ये 1 से 2 पीस हैं जो जिनमें टचिंग हुई है, बाकी आपको टोटल जेन्युइन है जी। ये आपने डैशबोर्ड भी इसका देखा है, माशाल्लाह बिल्कुल ज़बरदस्त है। तो कंडीशन आपने मुकम्मल देख ली। अगर इसके इंजन वाइज बात करें तो इंजन इसका दोस्तों फुल ज़बरदस्त है, फुल टाइट जिसको कहते हैं, 16 पॉइंट है, बिल्कुल ज़बरदस्त है जी इंजन। तो इसके अलावा बाकी चीज़ें तो आपने देख ली हैं। अगर डॉक्यूमेंट्स जो है इसके दोस्तों फैसलाबाद का नंबर लगा हुआ है। प्राइस की बात करें तो 12.5 लाख रुपया डिमांड है जी इस गाड़ी की। तो नंबर 2006 में लगा है, 2005 मॉडल है। अगर आप रब्ता करना चाहिए तो मोबाइल नंबर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो एड्रेस है जी गुजरांवाला। तो मज़ीद अगर इंफॉर्मेशन लेना चाहें तो मोबाइल नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। कंडीशन आपने मुकम्मल देख ली है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप भी कोई गाड़ी, कोई ट्रैक्टर वगैरह कोई भी गाड़ी सेल करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे नंबर पे, व्हाट्सअप नंबर पे रब्ता कर सकते हैं। तो इसके अलावा अगर आप इसी तरह की मज़ीद नेक्स्ट वीडियोस भी देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे और आप वीडियो को बआसानी देख सकें। तो वीडियो के बारे में कमेंट करके आपने ज़रूर बताना कि वीडियो आपको कैसी लगी है। अगर अच्छी लगी है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।